यहाँ केरी आई थी, रखे रखे फ्रिज में बन गया साग, खट्टा मीठा साग। और यहाँ पर मेरे हाथ में सल्फर को क्या करना है, सल्फर से बनाना है अपने पानी को बाबे शिफा। इतना हम पीस ले लेंगे इसमें। अच्छा जो छोटे पीस है इसमें यहाँ से मैंने कूट के भी रखा हुआ है। जब हम नहाने जाते हैं तो क्या कहते हैं, बाल्टी के अंदर पानी भर के, गर्म आ रहा है वैसे भी पानी, तो इतने पीसेस हम चुटकी भर इसमें डालकर छोड़ देते हैं। पानी ठंडा होता है और वो पानी आबी शिफा बन जाता है आपकी स्किन के लिए। ऐसे पानी से नहाया करें। और यहाँ पर ये हमारे पास तकरीबन आधे इंच का सल्फ़र है जिसको उर्दू में गंधक कहते हैं। ये हमने डाला पानी में और यहाँ पे ये बॉयल होगा पानी, पीने का पानी तैयार हो रहा है। ठीक है, खाने में भी हम डाल रहे हैं ये पानी। अब ये हो गया एक काम। सेकंड क्या हो रहा है तैयार, बकरीद का मौका आएगा तो क्या कुछ हो रहा है तैयार, आ जाए साथ साथ। लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा। बहुत मजे का खाना है हमारा तैयार। कैसे होगा ये तैयार, आइए बताते हैं, सिखाते हैं आपको। दैट इज़ टर्मरिक फ्राइड चिकन। अभी भी रेसिपी बनी है। और ये हमारा ब्लैक पेपर। पाकिस्तान जिंदाबाद। कुछ रहो आबाद रहो। चलो आओ रेसिपी की तरफ। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तीसरी नहीं, हमारे यहाँ 12वीं ज़िलहज और कुछ हो क्या 13वीं ज़िलहज हो गई है, तो उनकी कुर्बानी का टाइम ख़त्म हो गया। हमारे अभी मगरिब से पहले तक कुर्बानी का टाइम हैगा। और कुछ घरों में आज भी कुर्बानी हो रही है। तेवासी कहलाती है ईद। और हम यहाँ पर क्या बना रहे हैं, सबको तेवासी ईद बहुत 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 मुबारक हो। खुश आबाद रहें। अल्लाह ताला हम सब की कुर्बानी को अपना बार कर हमें कबूल मकबूल फरमाए। यहाँ पर हमने क्या किया था, शॉर्ट में पता चल जाएगा। यहाँ पर हमने क्या किया है, सादे पानी में निकाले। यहाँ पर हमने क्या किया है, हांडी में 1.5 कप पानी डालता, पकते पकते वो थोड़ा 1 कप हो गया। मैं मज़ीद पानी डालें क्योंकि मुझे इसमें से बीच में से कुछ निकालना होगा फाइनल स्टेज पहुँचने से पहले। वेयर इज़ माई मग्गा, हमारा है ये मग्गा। और वेयर इज़ माई बॉयल्ड वाटर, जो अभी हो गया बॉयल। और आप इसमें देखें तो इसमें भी कोने में गंधक रखा हुआ है। ठीक है, तो हम इतना पानी लेंगे, तकरीबन 3 कप पानी लूँगी। और ये पानी क्यों लिया जा रहा है, क्योंकि मुझे स्टॉक निकालना होगा इसमें से। ओके, फाइनल स्टेज पे पहुँचने से पहले ये लिया हमने और इसको उबलने के लिए रखा है। यहाँ पर हमारे पास 2 किलो के करीब गोश्त है, जिसके अंदर आप देख रहे हैं थोड़ा चिकना गोश्त मैंने लिया है, थोड़ा गर्दन का गोश्त लिया है। ये वाला गर्दन का है, ये वाली फसली है, ये बड़े का बीफ है। मटन का बना चाहे मटन का बना लें। और मिक्स गोश्त हमने लेकर और ये इस तरह हमने सादे पानी में चढ़ा दिया। इसके बाद हमने क्या करना है, आपको हर जगह मिलेगी रोज़ की रेसिपी, बनाए रोज़ बेहतरीन। स्टीम गोश्त बताया था, सिखाया था मैंने, वे भी बना लें। और वे भी बना लें और दूसरे यूट्यूबर सिखा रहे वे भी बना लें। और ये पानी जो है तो ज़ाया नहीं होगा। दैट इज़ अ ब्लड फर्टिलाइज़र फॉर प्लांट। डायरेक्ट खून डाल देते लोग, हमारे बड़ों में भी हमने देखा था, डायरेक्ट खून डाला कर देते। कुछ पौधे चल जाते थे, कुछ जल जाते थे। रीज़न ये कि बहुत गर्म होता है खून। अब हम मज़ीद क्या करना है, ये इसका क्या करना है यार, ये ना इतना मज़े का है। ये अभी हमने जो कलेजी खाई ना, उसको ख़त्म करने के लिए खट्टा मीठा आम, केरी, साग, नमक, काली मिर्ची के इम्तिज़ाज से मैं खाने लगी हूँ ताकि वो जल्दी ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पे क्या है, गुठली कहते हैं। अरे आप आम खाइए, गुठलियों से क्या, गुठलियों तो छोड़ें। तो मैं आपको सिखाऊंगी, अरे आप आम खाएं, गुठलियों, आम के आम, गुठलियों के भी हम आपको बताएंगे दाम। तो लेके जब आप घर में लाएंगे आम, तो इस बार नहीं होगा आपको नुकसान। बस आपने गूदा खा लिया यार, छिलके फेंक दे, छिलके सेव करें अगर मुंह से नहीं चूसे तो। अगर छीले तो उसको निकाल कर फेंका नहीं करें, उसको आप पानी में डाल दें। बेस्ट है, फर्टिलाइज़र है प्लांट्स के लिए। और बस उसको बस एक बार वॉश करेंगे, 1 घंटे के बाद वॉश करेंगे, मसलेंगे हाथ से, और वो पानी आपके लिए बेहतरीन फर्टिलाइज़र तैयार हो गया प्लांट्स के लिए। अच्छा, ऑन एंड ऑफ डाला करें डेली बेस पर। अगर डालना है तो थोड़ी फर्टिलाइज़र की मिकदार 1 हिस्सा और सादे पानी की मिकदार 6 लीटर। 1 लीटर आपका फर्टिलाइज़र, 6 लीटर। और फर्टिलाइज़र कौन सा, जो डेली बेस पे बन रहेगा, वो नहीं जो 4-4, 5-5 दिन आपने रख दिया, बहुत ज़्यादा हार्श हो जाते, वो नहीं कह रही। यहाँ पर हमने क्या करना है, इस गुठली को या तो आप पौधे में लगा दें
गमले लगा दें। या इस गुटली को मैंने भिगोया क्यों है, क्योंकि मुझे इसके अंदर का मगज़ चाहिए। मगज़ जो आजकल आप लोग बकरे का, भेड़ का, दुम्बे का, मेंढे का, ऊँट का जो खाया जा रहा है, वो मगज़ नहीं चाहिए मुझे खाना। वो कोलेस्ट्रॉल बढ़ाता है, जिसको खा सकते हैं खा लें। मुझे ये वाला मगज़ चाहिए। इसे क्या करेंगे हम, बहुत इस ज़रा सी मगज़ से हम बनाएंगे 2000 वाला पाउडर। वो क्या है बताएंगे ना, साथ साथ रहोगे तो फ़ायदे में रहोगे। लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो, बेल आइकन दबा दो ताकि आने वाली हर वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। यहाँ पर ये उबल रहा है, इसका अभी निकलेगा एक अदद झाग उठेगा, ठीक है। उस झाग को हमने डिस्कार्ड करना है, इसलिए मैं इसमें मज़ीद चीज़ें नहीं डालूँ। लेकिन जो चीज़ें मैं डालूँगी इसके अंदर वो क्या क्या हैं आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके अंदर है हमारे पास, सबसे पहले तो हम डालेंगे, इधर हमने लिया 1 टीस्पून फुल ऑफ सॉल्ट, ठीक है। फिर हमारे पास मज़ीद क्या आएगी, एक साबुत है प्याज। ये पकने के बाद साथ साथ हो सकता है एक दो चीज़ें और आ जाए, वो ख़त्म हो गएंगी क्योंकि ईद का मौका है, इस्तेमाल भी ज़्यादा होता है तो, और बाज़ार ऊपर नीचे हो रहेगा, तो फिर देख लेते हैं जैसे ही होता है मंगाते हैं। 2 लाल और ऑरेंज या जैसे प्याज सादी मिर्ची डालना चाहिए, साबुत डलेगी मिर्चें। 1 टीस्पून भरकर हैगा साबुत धनिया, 1 टीस्पून लेवल हैगा साबुत ज़ीरा। इधर से हट जाऊँ, गर्मी बहुत है। और हमारे पास से 15 से 20 काली मिर्चें, 2 इंच, चलो भाई हम यहाँ पर आ गए हमारे पास 2 इंच हमारे पास है मोटे वाली दालचीनी, 2 हमने बादियान खटाई ले लिए गए। यहाँ पर हमारे पास 1 इंच का पीस है सूंठ का। यहाँ पर हमारे पास 7-8 लौंग हैगी, 1 साबुत ही हमारे पास लहसुन पोती ऐसी डालनी है। और ये तेज़पात हमारे पास ऐसे है कि ना, हमने ऐसे डालना है, ठीक है। आप चाहें तो ये सारे मसाला जात को इसके अंदर, ये वाले मसाला जात को, प्याज और इसको रहने दीजिएगा, या ये सारे मसाला जात पोटली में डाल दें, पोटली में डाल दें, पोटली में डाल दें, पोटली में डाल दें, पोटली में डाल दें। लेट्स फाइंड आउट द पोटली। मुग्या यार मुग्या, वो चीज़ें ऐसे होती है, हाथ नहीं रुकता। के साथ में सर्व करूँगी, बहुत मज़ेदार होगा। सॉस भी मिल जाएगा हमें पोटी के लिए कपड़ा। तो ये कौन सा कपड़ा है, वो जो आजकल राइडर्स आ रहे हैं ना, ऑर्डर देने पर आ जाता है, उसको हमने फाड़ाएगा, यूँ फट गया यार। और इसके हम बना रहे पोटली। एक हाथ से तो नहीं बना सकती ना यार, बना के दिखाती हूँ। मुग्या यार मुग्या, वो चीज़ें ऐसे होती है, हाथ नहीं रुकता। के साथ में सर्व करूँगी, बहुत मज़ेदार होगा। सॉस भी मिल जाएगा हमें पोटी के लिए कपड़ा। तो ये कौन सा कपड़ा है, वो जो आजकल राइडर्स आ रहे हैं ना, ऑर्डर देने पर आ जाता है, उसको हमने फाड़ाएगा, यूँ फट गया यार। और इसके हम बना रहे पोटली। एक हाथ से तो नहीं बना सकती ना यार, बना के दिखाती हूँ। हाँ जी, हो गई हमारी पोटली तैयार। इसमें है वो ख़जाना जो आप सबको बता दिया है। यहाँ पर आज करूँगी कम, क्योंकि हमें ये जितना भी झाग है इसको निकालना है, ठीक है। इसको साफ़ सुथरा कर लेंगे हम। अच्छा, जब यखनी पुलाव बनाते हैं, जो भी यखनी चढ़ाएं ना आप, जिसकी भी, इवन दाल का भी जब आप कुछ बनाएं, तो ये वाला जो झाग है निकाल दिया करें। इट इज़ नॉट गुड फॉर योर हेल्थ, ओके। अच्छा, हम इसको कितना गलाएंगे कि यखनी अच्छी से तैयार हो जाएगी, तो फिर हम यखनी निकाल लेंगे और मज़ीद उसे पकाएंगे। बीच में डालेंगे हम ये ख़जाना। चलो भाई, जगह दो ख़जाने को, अंदर छुपना चाहिए ख़जाने को, ठीक है। ये अंदर गया ख़जाना हमारा, और सॉल्ट वगैरह सब इसके अंदर है। जस्ट हैव टू कवर इट, ठीक है। और कुक, कब तक कुक करना है, जब तक यखनी तैयार हो जाएगी। 2 घंटे के अंदर यखनी, 2 से 3 घंटे में यखनी तैयार हो जाएगी। हमने भरकाना है हांडी में, हमारा खाना हो जाएगा मज़ीद ताकतवर, ठीक है। और क्या क्या किस तरह सर्व करेंगे, साथ साथ रहिएगा। और कुछ और भी खास हैगा, इस पर करेंगे वाला प्रोग्राम, साथ साथ रहेगा। जो रहेगा साथ उसको रहेगा फ़ायदा। लेट्स यूज़ ऑफ ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह इज़ नॉट जस्ट कुकिंग चैनल। एक बार फिर बता रही हूँ कि इट इज़ ऑल अबाउट द ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह, हाउ टू यूज़ ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह।
इन अ राइट वे। और यहाँ पर हमारा पानी गर्म हो गया है और ये गंदक आप देख रहे हैं बिल्कुल हल्का सा वो हो गया है। और ये बेहतरीन पानी हमारे लिए क्यों तैयार हुआ है, क्यों इतना कॉन्फिडेंट हूँ, क्योंकि जब आप मंगोरा झील है ना, जहाँ पर पानी के अंदर मगरमच्छ है, वो बुज़ुर्ग की अल्लाह ताला के हुक्म से बुज़ुर्ग की करामत है कि वो मगरमच्छ जो है वो इंसानों को काटते नहीं है। और वो जो पूरी दरिया है या नहर है वो झील है वो, ठीक है, वो पूरी अंदर गंदक से भरी हुई है और वहाँ का पानी आब शिफा है। अब वहाँ जाना हर एक के लिए बस की तो बात नहीं है। पूरी दुनिया में जो लोग हैं क्या दे कैन टर्न देयर नॉर्मल वाटर इनटू आब शिफा लाइक दिस, ठीक है। आब ज़मज़म का मुकाबला नहीं है। सल्फ़र के और क्या फ़वायदे हैं उस पर भी एक अलग से प्रोग्राम आने वाला है। यहाँ पर हम सांडी को रख देंगे। इसके अलावा इधर है तो गर्म, पर कोई बात नहीं, इतना तो बर्दाश्त करना चाहिए इंसान को, ज़िंदगी की सर्दी गर्मी बर्दाश्त करनी चाहिए, ठीक है। और मूव करते हैं हम दूसरे प्रोग्राम की तैयारी करते हैं। जब तक ये पक रहा आएगा मज़ीद इसके लिए बनाएंगे हम एक सॉस बनाएंगे इसके लिए। चलो वो तैयार कर ले देंगे। आओ आओ आओ, केरी चाहिए उसके लिए हमें। केरी दो चलो 2 ले लेंगे। पक के वो ना खट्टी मीठी सी हो जाएंगी। फिर ये हम लेंगे केरी। और मस्जिद क्या चीज़ है निकालते पहले भी बता देंगे। ये पकाई की तरफ रवा दवा है। और अब हम आ जाते हैं इसके सॉस की तरफ। इसके लिए हमने क्या लिया है, 2 बल्कि 3 हमने केरी ली है, नहीं 2 लिए हैं। ये एक केरी की तो गुट्टी हमने भाई को खाने थी। केरी तो मैंने छील कर और जो छिलका आएगा वो फर्टिलाइज़र में डाल दिया, सादे पानी में डाल दिया। उसमें केरी भी धरे हुए है और जो चीज़ें गाजर मतलब जो प्याज यूज़ हो रही है, छिलके यूज़ हो रहे हैं, वेस्ट में आ रहे हैं कि लहसुन के, वो डाल दिए। उसको छान के पानी वो उसको फेंक डिस्कार्ड कर दिया जाएगा और पानी डाल दिया जाएगा। यकीन नहीं आता दिखाती हूँ, आप लोग यकीन आ गया, आप तो करती हैं ये ऐसा। हाँ दिखा देती हूँ। फिर आलू है, ये सब के छिलके इसमें डले हुए गए, इसको मैंने छानना है और पानी डाल देना है इन सब के अंदर जो ड्राई होते जाएंगे। अब आ जाते हैं हम ज़रा इधर, ठीक है। इसके लिए हमने 2 केरिया ले ली, ये वाली ताज़ी लाल मिर्चें, सॉस बनाना भी सिखाऊंगी मज़ीद दूसरे वाले भी। इसमें से 2 मिर्चें मैंने ले ली हैं इसमें, और ये हम डाल देंगे इसमें। डाला हमने। अब मुट्ठी भरकर पुदीना, यहाँ पर 7-8 है हमारे पास लहसुन के जवे, ठीक है, छोटे वाले लहसुन के, देसी लहसुन के। एक दरमियानी छोटी प्याज है कि 1/4 कप काट के करेंगे तो चॉप करेंगे तो वो इतनी है कि। और बड़े चमचे कहाँ चले जाते हैं ज़िंदगी में, चमचों की बड़ी अहमियत है और चमचे कहाँ जाते। चलो यहाँ पर मेरे पास एक चुटकी है कि कलौंजी, मैंने क्या करना है इसको खरल करना है, ठीक है। इसको लोग डालेंगे, वैसे डालेंगे, क्या करें, कोई भी डालेगा अगर तो बघार डाल देता कुछ। मैंने बोला यार इसको तो डिफरेंट वे में डालते हैं। और ये हमारी चुटकी भर हमारा इसका पाउडर हो गया है और हमने ये इसमें डाल दिया। दुरुस्त पढ़ते हुए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैम नाहिद अंसारी की याद में, ओके, ठीक है। डालेंगे हाथ से ही 2 टीस्पून के बराबर हम इसमें ज़ीरा डाल देंगे, सॉल्ट डाल देंगे 1 टीस्पून के बराबर, और हल्दी डाल देंगे 1/4 टीस्पून, जस्ट इनफ। और लेट इट लैंड। ज़रा सा डालेंगे पानी, और पानी हम कौन सा डालेंगे, हम डालते गर्म पानी। हाँ ये वाला रखा है, इसलिए रखा है क्योंकि ये ताकि ठंडा हो जाएगा पानी तो हम खाने में यूज़ करेंगे। क्योंकि अभी ऊपर वाला फ़ैन, सीलिंग फ़ैन नहीं चल रहा है। पानी हम तकरीबन ये वाला कहवे वाला जो कप होता है ये हाफ़ कप लेंगे। और चूँकि इसमें कुछ जाए नहीं इसलिए इसको हमने खोल के रखा है, पर ठंडा हो जाए। यहाँ पर मेरे पास वो जो परसों बनाया था उसकी यखनी है कि मैंने फ्रीज़ कर लिए थे, हाफ़ कप के पैकेट बना लिए थे, उसी के अंदर मैं ये डाल दूँगी, ठीक है। और ये मैंने इसलिए डाला है क्योंकि इसकी यखनी मैंने राइस बनाने में यूज़ कर लिएगी। ये पकेगा, इसके साथ ही मैं कुछ डाल दूँगी हरी मिर्ची तो नहीं है, रेड वाली सारी रेड मिर्ची नहीं डाल रही हूँ। चलो रुको, इसके साथ हम करते हैं, रुक जाओ। यहाँ पर मज़ेदार से राइस बन रहे हैं। सॉल्ट कम नहीं होगा इंशाल्लाह ताला, क्योंकि अच्छा खासा सॉल्ट था।
ब्लेंड। बहुत मज़ेदार सा, थोड़ा तीखा है, सॉल्ट थोड़ा सा डालूंगी और तीखा आएगा और बड़े मज़े का लगेगा रोस्ट के साथ, कबाब के साथ। ये बना के रख लीजिए। और ताज़ा पिसी ये ताज़ा मिर्ची बड़ी यार उधम मचाया होता है इसमें। एक मिर्ची काफ़ी है अगर जो माइल्ड खाता है, लेकिन अगर जो चटपटा खाता है दो मिर्चें इतनी बड़ी बड़ी काफ़ी है। ठीक है, बन गया है, सॉस तैयार हो गया है और हमारा एक स्पेशल सा बीफ तैयार हो रहेगा, साथ में होगी इसकी यखनी भी तैयार होगी। और ये ऐसे पकड़ना नहीं चाहिए, बहुत गर्म है, लेकिन अपन क्या करें। देखें ये बड़ा प्यारा कलर के खूबसूरत से इसकी यखनी तैयार हो रही है और इसको हम पकने देंगे। तुम पकते रहो। ठीक है, और हांडी में बन रहा है बड़ा मज़ेदार सा। सॉस निकालते हैं। मैंने सोचा सॉस ज़्यादा आएगा तो सर्विंग अभी करनी नहीं है, तो अब हम क्या करेंगे, एक बॉटल ही हमने इसको वॉश करके रखा हुआ है, लेकिन इस स्टेज पर हम क्या करेंगे, इसके अंदर डालेंगे गरम खोलता हुआ पानी। हल्का सा करेंगे शेक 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 बहुत धीरे हाथ से, और इसको ओपन करके इसका पानी करेंगे डिस्कार्ड। ओके, एंड add this sauce in it and serve it in fridge, बल्कि फ्रीज़र में रख देंगे। और क्योंकि लाइटें आती जा रही है फ्रीज़र में ही, यार गोश्त वगैरह रखा है तो चलो फ्रीज़र को नहीं खोलते, नीचे रख देते। ठीक है, उधम बनाए मज़ेदार, बड़ा मज़ेदार। आप बनाइए, एंजॉय कीजिए और उसको रखते फ्रिज में, इंतज़ार करते हैं। हमारे पास टाइम नहीं है इंतज़ार का ज़िंदगी में, यार काम करते रहते हैं। अपना मेहमान है उनका इंतज़ार करो, नहीं कोई ज़रूरत नहीं है। चीज़ें बना के रख दीजिए, जब आए फटाफट उनके साथ बैठिए, एंजॉय करें लाइफ को। यार कुछ दिनों में हम निकलने वाले ज़रा यार, छुट्टियाँ आएंगी, फार्म हाउस वगैरह की तरफ निकलेंगे, मज़ा आएगा। इंशाअल्लाह साथ रहिएगा और इसको रखते फ्रिज के अंदर, वो पकने देंगे, देखेंगे मज़ीद और क्या करते हैं। ठीक है, बी विद अस। अब जबकि 4 घंटे हो गए तकरीबन इसको पकते पकते, तो ये काफ़ी गल के आएगा। अब हम क्या करेंगे, ये जो जितना भी है इसको निकालेंगे इधर। पोटली भी हम निकालेंगे, पोटली को इधर निकालेंगे। तो यूज़ करना हमें, क्योंकि हमने ये जो हमारी चटनी है इसमें हमने डाल दिया है 1.5 कप उबले चावल, सादे चावल। थोड़ा सा पानी में इसको लेके इसको यूज़ कर दूँ। गरम है में यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा फिर थोड़ा सा वर्क होगा भी। राइस को पकाते हैं हम। इट्स रेडी सर। साथ ही हम ग्रिल्ड टमाटर, ग्रिल्ड प्याज और कैप्सिकम सर्व करना है हमें। और फ़िलहाल नमाज की तैयारी है और यहाँ तक रेडी हो गया है हमारा खाना, हो गया तैयार। और अब यहाँ पे करना है बच्चा पार्टी के लिए कुछ तैयार, कुछ वही चिकन तो वो चिकन क्यों कहते हैं, अच्छा भाई चिकन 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 सबको समझ आता है। थोड़ा सा गुस्से में कहते हैं अल्लाह के बंदो, जब हलाल बना तो कौन होना बच्चा पार्टी, लेकिन बस कोई बात नहीं, तो बोलते कोई बात नहीं, किसके नज़दीक का जो होता है वो खाता है। अच्छा जी, यहाँ पर हमने 1/4 कप ऑयल लिया है, उसके अंदर हमने 1 टीस्पून अदरक लहसुन और डाल दिया। और हम डाल देंगे यहाँ पर लेकर 2.5 पीस चिकन के 1/2 kg सॉल्ट डालेंगे थोड़ा, और डालूंगी मैं लेमन जूस, 1/2 लेमन का जूस डालेंगे उसमें, इसी स्टेज पर।
और डालूँगी इसके अंदर में कुटी हुई काली मिर्चें, हाफ टी स्पून। ज़रूर अगर आप ये पकड़ लोगी तो मैं डाल दूँ। तुम्हें थोड़ा सा खट्टा करो, अनारदाना डालूँ, डाल दो अनारदाना या हाँ डालो अनारदाना, निकालिए अनारदाना। मसालों वाले डब्बे के साथ रखा हुआ है अनारदाना, ठीक है। और साथ में मैं इसमें डालती हूँ थोड़ा सा सफ़ेद ज़ीरा, आधा टीस्पून काली मिर्चें, 1 टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा। सब ज़रूर साबुत धनिया भी दीजिएगा मुझे ज़रा बेटा। हाँ हाँ इसके अंदर अनारदाना है। अच्छा हमारे पास थाई के पीसेस दिए मैंने इस बार बोनलेस में, ये जूसी रहेगा। हम खाएंगे बीफ और मटन और बच्चा पार्टी खाएगी अपना चिकन ब्राउन नहीं बना रही मैं। धनिया इसके अंदर डालूँगी, हमारे धनिया से दीवाने के सारे धनिया के ऐसे ही खाते बच्चे हमारे। 1 टेबल स्पून के करीब। हाँ खा लीजिए, मुझे दे भी दीजिए अनारदाना। पॉकेट बना हुआ होगा उसका, पॉकेट बना हुआ है। बच्चे को मिलता नहीं है जब बेटा, इधर इसको बंद करो बेटा। चलो हाँ ये रहा, ये पकड़ो इसको अंदर रख दो, ठीक है। ये खोल के दो मुझे अनारदाना जल्दी से। ये डाला हमने। इसको मैं करूँगी थोड़ा सा कवर, क्योंकि अच्छा मुझे इसमें एक और चीज़ डालनी है। डालना है हमें इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे। ओके नॉट टू मच। और इसके साथ में मुझे इमली दो, इमली दो मम्मा को, इमली निकाल के दो। अनारदाना तो छोटा है, थोड़ा चेंज करते हैं। इमली इसमें भी है, अलग से ये रही। खोलो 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 जल्दी से, खोलो खोलो खोलो। डायरेक्ट हम इमली डालेंगे इसमें। हमने 10 से 12 हमारे पास कटा देंगे और थोड़ा सा और। हाँ हाँ खा लो, कोई बात नहीं, इमली अच्छी होती है सेहत के लिए। ये पकते पकते हो जाएगा। और मुझे ये हमने मिक्स करा, इसमें हम इमली की खटास डालते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट करते हैं, ठीक है। और लेमन इसे सिर्फ में डाल दूँगी थोड़ी सी ना, नॉट टू मच। सेम रेसिपी आप बना सकते हैं गोश्त के साथ, लेकिन इमली उसमें बाद में डालने का, गोश्त को थोड़ा सा फ्राई वो करने का, गला लेगा, फिर ये काम करेंगे, ठीक है। ज़मीन के हिसाब से डाली मिर्चें, हाँ ज़मीन में तेज़ खा लेते फिर ये रह जाती है। इमली अपना फ्लेवर छोड़ देगी। ज़रूर मुझे वो दे दीजिए, कवर दे दीजिए इसका। ये पानी खुश्क हो जाएगा, ऑयल छोड़ देगा। दूसरी तरफ बीफ को मैंने चढ़ा दिया, उसके अंदर आधा पाव अपने दही डालना है और साथ में डाल देनी है हाफ टीस्पून काली मिर्च। इस तरह इसको टोस्ट किया और निकाल लेंगे। यहाँ पर ये आप देख रहे हैं कि थोड़ा बच्चों ने बड़ा भाई थोड़ा सा जूसी रखिएगा मम्मा, ओके। तो हमने रखा है थोड़ा सा जूसी। अगर मैं इसको चेक करूँ, यम्मी अमेजिंग। कैसे बनी तरी? यमी यमी यमी, फाइनली बहुत मज़े का बनाएगा। मटन बीफ हर चीज़ के साथ अच्छा रहेगा। अच्छा चिकन में तो हमने अच्छा जूसी ले आया मैंने, टेंडर लॉइन ले लीजिएगा आप लोग अगर जल्दी बनाना है।
अदरवाइज़ एक्सलेंट रेसिपी बनी है। यमी। इमली के साथ जो फ्लेवर आया ना, एक मिनट, एक और शेफ़ आई है हमारी छोटी शेफ़, उनको टेस्ट करवाते हैं। और ज़रा भी चेक करके बताइएगा, अपने थंब से ही बता देंगे ये कैसी बनी है। ये तो डरपोक ही है, नहीं तो चलो चुनने वाला खिला दो, तुम्हारे को चुनने वाला अपनी मम्मा अपने हाथ से खिलाएंगी। हाँ ठंडा है। और कैसे वो दिखा दो, नहीं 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 अभी नहीं, रिवील नहीं करना है। ओके, तो निकालते हैं बच्चा पार्टी का भी खाना। मैंने अपना निकाल लिया है खाना, पर पर्सन सर्विंग हुई है। ये मम्मा खाएंगी, और मम्मा का कैसा बनाएगा ऐसे? एक्सीलेंट। अनियन ज़रूर लीजिए। डन राइट। यमी खाना मम्मा का, और यमी फ्लेवर बच्चे पार्टी का। ये पकड़ो, मैं निकालूं, पकड़ो मैं निकालूं। ऊपर नहीं निकालते ना यार, ऊपर नहीं। तुम साइड में खाने में खिलाएंगे। ओके, दैट्स द राइट वे। ओके, फाइनल पिक ले लो और ज़रूर हाथ हटाओ यार।